एक गांव के पास एक जादुई सा बगीचा था। रंग बिरंगे फूल, हरे भरे पेड़ और पास ही एक कलकल बहता झरना। वहाँ तरह तरह के पक्षी रहते। कोयल की मधुर कुहक, चिड़ियों की चहचहाहट, कबूतर की गुटरगू और सबसे अलग एक सुंदर मोर जो झरने की हल्की हल्की फुहार में पंख फैलाकर नाचता था। एक दिन पास के पेड़ पर बैठी कोयल ने मोर का नाच देखा और अपनी मीठी आवाज में गाना शुरू किया। मोर मंत्रमुग्ध होकर और भी जोश से नाचने लगा। धीरे धीरे दोनों अच्छे दोस्त बन गए। रोज वही सिलसिला, कोयल गाती, मोर नाचता और बगीचा खुशियों से गूंज उठता। पर एक दिन मोर के मन में ख्याल आया, अगर मैं कोयल की तरह गा भी सकूं, तो मैं सबसे महान पक्षी बन जाऊंगा। धीरे धीरे उसने नाचना छोड़ दिया और गाने की कोशिश करने लगा, लेकिन उसके गले से कोयल जैसी मधुर ध्वनि नहीं निकलती थी। दोस्ती भी फीकी पड़ गई और कोयल ने आना बंद कर दिया। फिर एक दिन मोर ने गांव में एक आदमी को बांसुरी बजाते सुना। वाह, ये तो कोयल से भी प्यारी आवाज है। मोर ने सोचा और मौका पाकर उस आदमी की बांसुरी चुरा ली। उसने बांसुरी बजाने की कोशिश की, पर उसकी चोंच से हवा निकल जाती थी, आवाज नहीं बनती थी। झुंझलाकर उसने सोचा, अगर मेरी चोंच न हो तो मैं इंसान की तरह बांसुरी बजा सकता हूँ। मूर्खता में उसने अपनी चोंच तोड़ दी। दर्द से तड़पते हुए भी बांसुरी नहीं बज पाई। अब बिना चोंच के वह दाना भी नहीं चुग पा रहा था। तभी कोयल आ पहुंची। मोर भाई, ये क्या कर लिया? मोर ने सब बताया। कोयल ने मुस्कुराते हुए कहा, ईश्वर ने हमें जैसा बनाया है उसमें ही हमारी खूबसूरती है। मैं नाचने लगूं तो अजीब लगेगा। तुम्हें इतना सुंदर रूप और नृत्य की कला दी है तो उसी पर गर्व करो। मोर पछताकर रोने लगा। अब मैं क्या करूं? मैं तो मर जाऊंगा। कोयल बोली, जब तक तुम्हारी चोंच ठीक नहीं होती मैं तुम्हें दाना खिलाऊंगी, लेकिन वादा करो फिर से पहले की तरह नाचोगे। मोर ने सिर हिलाया। धीरे धीरे उसकी चोंच ठीक हुई और वह फिर से झरने की फुहार में नाचने लगा, जबकि कोयल गाती रही। दोनों ने सीखा, दूसरों की तरह बनने की चाहत में अपनी पहचान मत खो, क्योंकि असली खूबसूरती अपनी खासियत में है।